हेलो बडीज, वेलकम टू माय चैनल वंडरफुल डेज़ी हूँ। आज मैं जा रही हूँ दिल्ली कानपुर से दिल्ली में शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन है। मैं नोएडा जा रही हूँ और क्योंकि मेरी नानी नोएडा में रहती हैं। मैं गाज़ियाबाद में उतर जाऊँगी। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ अपनी जर्नी के लिए। और अभी हो रहे हैं 4 AM और मेरी ट्रेन 6 AM की है और मैं घर से 5 AM तक निकल जाऊँ क्योंकि मेरे घर से स्टेशन दूर है। मीट यू इन द स्टेशन एंड आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर माई जर्नी। ओके, मीट यू इन द स्टेशन। निकालने के लिए बडीज अभी डिस्पैचर होने वाला है। और डिस्पैच हो चुका है। अब हम लोग को वाटर बॉटल्स मिल रही हैं। अब हम लोग को बडीज मैंने फूड इंक्लूडेड टिकट लिया है। अभी फूड आने में थोड़ा टाइम है। तब तक मैं आपको व्यू दिखाती हूँ। बडीज अब हम लोगों को टी मिल रही है और बिस्किट मिलेंगे। अब हम लोग को हॉट वाटर थोड़ी देर बाद मिलेगा और मे बी इन 2 मिनट्स। अब हम लोग को वाटर मिलना है। बडीज हम लोगों को मारी गोल्ड बिस्किट मिला है। इस पैकेट के अंदर हम लोगों को टी बैग्स मिले हैं और शुगर मिली है और नोवा का डेरी क्रीमर मिला है। जब हम इसको और एक स्टिक भी मिली है और वाटर। आपको वॉशरूम दिखा देती हूँ। यहाँ पे मिरर लगा रखे हैं, हेड वॉश का है और ये बहुत ज़्यादा तेज ट्रेन है इसलिए मैं हिल रही हूँ थोड़ा। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ अपनी जाने के लिए। मैं नानी हाउस जा रही हूँ। तो अब हम ब्रेकफास्ट देखते हैं। अब हम टुंडला क्रॉस कर चुके हैं। ये देखिए, अब हम लोग टुंडला क्रॉस कर चुके हैं। अब हम लोग को ब्रेकफास्ट मिल रहा है और अभी हो रहे हैं 8:30 हो रहा है। अभी 8:35 हो रहा है। देखिए, इसमें हम लोग को 2 कटलेट मिल रहे हैं और ब्राउन ब्रेड मिल रही है, एक अमूल बटर मिल रहा है और केचप मिल रहा है, टिशू है, एक स्पून है और एक सैनिटाइज़र भी है। ये देखिए, कटलेट और वेजिटेबल्स में कुछ और ये है ब्रेड। इसके अंदर हम लोगों को 2 ब्राउन ब्रेड्स मिली है। इस पर बटर डाल के खा सकते। तो टेस्ट करके दिखाते हैं। टेस्ट करते हैं। अच्छा है। अलीगढ़ आ गया है। अलीगढ़ आ चुका है। अलीगढ़ जंक्शन और इसके बाद अगला स्टॉप है गाज़ियाबाद, जहाँ हम लोग रुकेंगे। अभी कुछ देर में गाज़ियाबाद आने वाला है। बडीज मैं अपने नानी हाउस आ गई हूँ और ये यहाँ पे मेरी नानी रहती हैं। यहाँ मेरी नानी रहती हैं 9th फ्लोर और यहाँ पर एक ग्राउंड भी है। बडीज अगर आपको मेरी ये ट्रैवल व्लॉग अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। ओके, बाय।